हेलो गाइस, तो आज हम डालने वाले हैं ये ब्लूटूथ स्पीकर WSO का जो मॉडल कोई भी हो जो आता है उसमें हम चार्जिंग सॉकेट डालने वाले हैं। ये देखो, ये इसकी निकल चुका है यहाँ से। तो पहले इसको ही निकाल लेना है, फिर इसको कोई भी साधन की मदद से इसको भी निकाल लेना है। ये दोनों निकल गए। ये जारी निकालनी है आपको। जारी निकालने के बाद यहाँ पे आपको स्क्रू दिखाई देगा कि स्क्रू किधर आते हैं। वो किसी को मालूम भी नहीं पड़ता कि ये खुलता कैसे है। तो आज हम बताने वाले हैं, पूरा खोल के दिखाएंगे और चार्जिंग सॉकेट डाल के भी दिखाएंगे। इसमें 4 स्क्रू आते हैं दोस्त। थोड़ा स्क्रू के जो आटे होते हैं वो भी लूज हो चुके हैं, लेकिन तभी कोई बात नहीं, वो भी निकल जाएगा। 3 स्क्रू निकल चुके हैं, एक बाकी है, वो भी निकल चुका है। इस स्क्रू को हम अभी साइड में रख देंगे। अभी इसको कोई भी साधन की मदद से खोलने की ट्राई करेंगे। मैंने भी कभी खोला नहीं है, क्योंकि ब्लूटूथ स्पीकर कितनी बार खोला है, लेकिन ये मॉडल का कभी खोला नहीं है। हम पहली बार खोल के देखेंगे। देखो, ये पूरा स्पीकर ऐसा होता है जो खुल चुका है अभी। और इसका चार्जिंग सॉकेट देखो इधर आता है, लेकिन पूरी तरह से वो निकल चुका है। और वो सर्किट का जो पॉइंट होता है वो भी उसने निकाल दिया है। कैसे वो चार्जिंग करता होगा मालूम नहीं, लेकिन कोई बात नहीं। अभी एक चार्जिंग सॉकेट हम डाल के भी देखेंगे। वो तो इसमें है ही नहीं, लेकिन हम नया डाल के ट्राई करेंगे। ट्राई हो ही नहीं सकती, क्योंकि उसके जो खूटे होते हैं वो ही निकल चुके हैं। कोई बात नहीं, उसमें कोई घबराने की बात नहीं है। अभी हम करेंगे, डायरेक्ट करेंगे। तो डायरेक्ट कैसे करेंगे वो आपको मैं दिखाता हूँ। यहाँ पे ये देखो, आपको दिखाई दिया होगा, थोड़ा जूम करता हूँ। ये देखो, बैटरी का जो है ना, ये बैटरी का है। उसमें अभी ये देखो B+ और B- जो लिखा है ना, वो हमको याद रखना है। तो अभी जूम कम कर रहा हूँ। ये B+ और माइनस याद रखना। तो सॉकेट नहीं डाल सकते तो कोई बात नहीं। अभी हमको एक वायर लेना है, कोई भी वो चार्जिंग सॉकेट का जो हमारा ख़राब हो चुका हो। ये हमारा जो देखो आईफोन का है वो ख़राब हो चुका है। अभी हम उसको यूज़ नहीं कर सकते, लेकिन इसमें डायरेक्ट करने में बहुत अच्छी तरह से वो काम आएगा। देखो, इसको हम काट देना है। काट देने के बाद अभी देखो, इतना वायर काट देना है, फिर ये निकल जाएगा। फिर निकालने के बाद ये देखो, 2 वायर हमको ढूंढने हैं, ब्लैक और एक नेगेटिव। कोई भी बात नहीं, एक नेगेटिव और एक पॉजिटिव ढूंढने हैं, वो हमें मिल चुके हैं। तो हमको इसको यहाँ पे डायरेक्ट दे देना है, एक प्लस पे और एक माइनस पे।
फिर हमको पॉजिटिव ये बी प्लस जो लिखा था उस पर इधर रख देना है और सोल्डरिंग से चिपका देने का है। ये हमारा पावर बैंक आ चुका है। इसमें लगा तो दिया है लेकिन उसकी ऑन ऑफ की स्विच देखो शुरू हो गया। आपको सुनाई दे रहा होगा, नहीं सुनाई दे रहा है? रुको मैं आपको सुनाता हूँ। ये आप देख सकते हो कि कितनी अच्छी तरह से ये आपका चार्जिंग सॉकेट भी आप नहीं लगाते ना वो भी चलेगा, लेकिन ये कर दोगे तो कस्टमर भी खुश हो जाएगा। और चार्जिंग सॉकेट मैं तो लगा देता, लेकिन इसमें जो खुटे चार्जिंग सॉकेट के आते हैं वो निकल चुके हैं, इसी वजह से नहीं लगाया। लेकिन आप लगा भी सकते हो और नहीं लगा, कोई भी हालत में नहीं लगा तो इसे ऐसे ठीक भी कर सकते हो, आप देख सकते हो।